हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इजी एंड टेस्टी रेसिपी। आज हम सर्दी खांसी जुकाम के लिए काढ़ा बनाएंगे। इस काढ़े के लिए हमने यहाँ पे लिया है जो तुलसी है, इसके पत्तों को लिया है। यहाँ पे मैंने जो तुलसी है उसके पत्ते को तोड़ लिया है और हमने 2 इलायची ली है और अदरक लिया है और काली मिर्च उनको लिया है और इसमें जो लौंग है उसको लिया है और थोड़ा सा जो काला नमक है उसको लेंगे। जो हमने ये मसाला लिया है इसको अच्छे से कूट लेंगे। फ्रेंड, हमने इसको यहाँ पे कूट लिया है और सबसे पहले हम जो पानी है इसकी क्वांटिटी आप काढ़ा के अनुसार बना सकते हैं। जैसे हमने 1 कप लेना है तो जो छोटा गिलास था मैंने स्टील का वो पानी का डाला है। उसके बाद जो हमने मसाला कूटा था उसको डाल देंगे। हमारे पास जो तुलसी के पत्ते थे हमने उनको ले लिया, इसमें डाल देंगे। इसमें थोड़ी सी चीनी और डाल देंगे ताकि जो काढ़ा है वो मीठा हो जाए। इसमें हमने थोड़ी सी चीनी डाली है ताकि जो हमारा काढ़ा है वो बिल्कुल कड़वा सा ना लगे, थोड़ा सा उसमें स्वादिष्ट सा लगे, हमें जो काढ़ा है पीने में अच्छा लगे। फ्रेंड, इसको अच्छे से उबाल लेंगे जब तक ये पानी आधा न रह जाए उबल उबल कर, तब तक गैस हमारी ऑन रहेगी। पानी को उबलने देंगे, इसको तब तक उबालते रहेंगे जब तक ये पानी आधा न रह जाए। फ्रेंड, हमने यहाँ पे जो काढ़ा है इसको बिल्कुल अच्छे से उबाल लिया है। जो भी इसमें हमने तुलसी, अदरक और काली मिर्च और जो भी सामान डाला था ना वो अच्छे से मिक्स हो गया इसमें। हमारा काढ़ा बिल्कुल अच्छे से उबल गया है। अब इसको हम 1 कप में छान लेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारा जो काढ़ा है वो बिल्कुल बन के तैयार हो गया। क्या होता है कि कई बार सर्दी खांसी हो जाती है, ये काढ़ा आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हो, उन्हें तुरंत राहत मिलेगी, बड़े हो या छोटे। इस काढ़े को एक बार ट्राई कर सकते हैं अगर आपको सर्दी है, खांसी है, जुकाम है। हमारे घर पे भी कई बार हम ऐसे काढ़ा बनाते हैं, उससे काफ़ी राहत मिलती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये छोटी सी एक ट्रिक थी। आई होप यू लाइक इट, शेयर। अगर ये रेसिपी आपको थोड़ा सा भी इफ़ेक्ट देती है, राहत देती है, तो
इसे शेयर करें, लाइक करें और जो हमारे चैनल है उसको सब्सक्राइब करें।